हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? हैप्पी? हाँ। अच्छा, एक बात बताओ, आप में से कौन कौन है जो जू गया है? आई एम श्योर सभी गए हैं, है ना? तो जू में कौन कौन से एनिमल्स होते हैं? कौन कौन से जानवर देखे आपने? हाँ, एलिफेंट देखा और टाइगर देखा और क्या देखा? और क्रोकोडाइल देखा और स्नेक देखा और पीकॉक पीकॉक देखा। और पैरट्स एंड मकाओ। हाँ, बहुत सुंदर सुंदर पक्षी और जानवर। हाँ, और डियर भी देखा होगा, है ना? सो ऐसे ही एक जू था। उस जू में बहुत सारे एनिमल्स थे और एक जो एलिफेंट था। तो उस एलिफेंट जो था उसका नाम था रूपा। सो रूपा बहुत ही सुंदर सी एलिफेंट थी। और बच्चे हर दिन उसकी सवारी करते थे। एलिफेंट की सवारी पे जाके वो पूरा जू उन्हें घुमाती थी। और बच्चों के बीच में रूपा जो थी वो बहुत प्रिय थी बच्चों को। तो एक दिन रूपा जब शाम हो गई तो सारे पशु पक्षी अपने अपने घरों में चले गए। रूपा भी चली गई और सभी पक्षी और पशु बैठे थे और रूपा भी बैठी थी। तो रूपा कुछ सोच विचार में बैठ गई और फिर बहुत उदास हो गई। तो उसको आके डियर ने पूछा, क्या बात है रूपा, तुम इतनी उदास क्यों हो? तो रूपा ने सोचा। फिर रूपा ने कहा कि देखो, तुम्हारी स्किन पे कितने सुंदर स्पॉट्स हैं और तुम्हारे पास कितने सुंदर सींग हैं, बट मेरी तो पूरी स्किन एक ही कलर की है। फिर उसने पैरट को देखा। पैरट को देख के रूपा ने कहा, देखो पैरट के पास कितना सुंदर ग्रीन कलर के फेदर्स हैं और लाल रंग की चोंच है। और मोर को देखो, मोर के पास तो कितने सुंदर फेदर्स हैं और जब बारिश होने लगती है तो मोर अपने पूरे पंख फैला के और नाचता है, कितना खूबसूरत लगता है। बाघ को देख लो, बाघ के पास भी येलो एंड ब्लैक स्ट्राइप्स हैं, बट मेरी बॉडी में तो कोई कलर नहीं है, मैं तो ओवरऑल पूरी ग्रे कलर की हूँ। तो मैं इसलिए उदास हूँ कि तुम लोगों को बच्चे कितना पसंद करते हैं क्योंकि तुम्हारे पास डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं। काश मेरे पास भी ऐसे डिफरेंट कलर्स होते। तो वहीं पे एक फॉक्स बैठी थी, लोमड़ी। तो लोमड़ी ने बोला, रूपा मेरे पास एक आइडिया है, तुमको सुनना है? तो रूपा ने बोला, हाँ ठीक है, बता दो। तो लोमड़ी ने कहा, ऐसा करते हैं, मैं कुछ पेंट और ब्रश लेके आती हूँ और तुम्हारी बॉडी पे तुम्हें जो जो पसंद है उस कलर से मैं तुम्हें कलर कर देती हूँ। तुम्हें पैरेट पसंद है, हम तुम्हें ग्रीन कलर डाल देंगे और चोंच का लाल कलर भी डाल देंगे और मयूर के जैसे हम तुम्हारी बॉडी में पंख भी बना देंगे और बाघ के जैसे हम स्ट्राइप्स भी बना देंगे और डियर के जैसे हम उसकी स्किन पे जो स्पॉट्स होते हैं ब्राउन एंड व्हाइट, वैसे हम स्पॉट्स भी बना देंगे। रूपा को आइडिया बड़ा अच्छा लगा। रूपा ने कहा, हाँ ये आइडिया अच्छा है, लेट्स ट्राई दैट। तो लोमड़ी गई और वो फटाक से सारे कलर्स ले आई और ब्रश ले आई। अब लोमड़ी और एक खरगोश था, वो लोगों ने दोनों ने मिलके रूपा की बॉडी पे पेंटिंग करके पैरेट का ग्रीन कलर, उसके मुंह के एक तरफ, फिर उसके पीठ पर मयूर के पंख का कलर और उसके पेट पर टाइगर की स्ट्राइप्स और उसके बैक पर डियर के जैसे स्पॉट्स, हाँ, और उसकी पूंछ पर अगेन रेड कलर कर दिया। तो रूपा ने सोचा, अब तो मैं बहुत खूबसूरत लग रही होंगी और अब मुझे सब बहुत पसंद करेंगे। फिर अगले दिन सब सुबह हुई तो सुबह एज यूजुअल बच्चों की भीड़ लग गई वहां पे। तो जू में सब बच्चे जब अंदर आए टिकट लेके तो सब वेट कर रहे थे क्यू में एलिफेंट की सवारी के लिए। रूपा वहीं खड़ी थी, पर
बच्चों ने मना कर दिया, नहीं हम इस एलिफेंट की सवारी नहीं करेंगे, हम तो रूपा एलिफेंट की ही सवारी करेंगे। रूपा ने सोचा, अरे ये क्या हुआ, मैं तो ज्यादा कलरफुल हूँ, मैं तो ज्यादा खूबसूरत लग रही होंगी, तो बच्चे मेरी सवारी के लिए मना क्यों कर रहे हैं। तब उसने बच्चों की बातें सुनी। बच्चों ने कहा, रूपा कितनी खूबसूरत है, कितनी सुंदर ग्रे कलर की है, और वो कितनी काइंड है, हमें कितने प्यार से सवारी के लिए ले जाती है, और मुझे तो बहुत पसंद है जब वो अपने सूंड में पानी लेके और हम सब के ऊपर ऐसे छींटती है, तो कितना अच्छा लगता है। हाँ, बट पता नहीं ये तो दूसरी एलिफेंट है कोई, हमें तो सिर्फ रूपा द एलिफेंट की सवारी करनी थी। तो रूपा को समझ में आया, ओ बच्चों को तो मेरा काइंड व्यवहार बहुत पसंद था, बच्चों को मैं पसंद थी क्योंकि मैं बहुत काइंड हूँ, और मैं उन बच्चों को अपनी सूंड में पानी लेके ऐसे फवारा करती हूँ उनके ऊपर। तो रूपा को एक आइडिया आया। रूपा फटाफट नदी में गई और वहां पे सूंड में पानी लिया और नहा लिया, स्नान कर लिया, और सारे कलर्स धुल गए, और रूपा वापस पहले के जैसी हो गई और वापस आ गई। जब उसे वापस आते देखा बच्चों ने, तो बच्चे इतने खुश हो गए और बच्चों ने जोर से ताली बजाई। चलो सब ताली बजाते हैं हम भी, यार सो नाइस नो। बच्चे बहुत खुश हो गए रूपा को देख के, और बच्चों को खुश होता देख के रूपा भी बहुत खुश हो गई। फिर फटाफट बच्चे सब रूपा के ऊपर बैठ गए और रूपा उनको जू की सैर के लिए ले गई। बच्चे भी खुश, रूपा भी खुश, और जू के बाकी सब जानवर भी खुश हो गए ये देख के कि रूपा बहुत खुश है। हाँ, तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? आपको अच्छी लगी स्टोरी? हाँ, तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें क्या सीखने को मिलता है? कि हम जैसे हैं वैसे ही बहुत अच्छे हैं, हमें दूसरों की नकल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, है ना। और हमें भगवान ने जैसे बनाया है हमको उसके लिए बहुत ग्रेटफुल होना चाहिए, है ना। यस यस, हाँ यस, हमें अपने आप को इम्प्रूव करना चाहिए, बट हमें दूसरों की होड़ नहीं करनी चाहिए, दूसरों की नकल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, है ना। जो गुण हमारे अंदर है वही तो सबसे अच्छे हैं, है ना। हम जैसे हैं वैसे ही बहुत अच्छे हैं, हमें दूसरों की नकल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, और जो हमारे पास है हमें उसकी वैल्यू समझनी चाहिए, उसके लिए ग्रेटफुल होना चाहिए, है ना। तो हम एक काम करेंगे आज, जब हम आज रात में सोने के पहले आप थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद करना, और फिर आप मन में सोचना कि आप अपने किन किन गुणों के लिए बहुत ग्रेटफुल हो। आप क्या समझते हो कि आपके अंदर कौन कौन से ऐसे गुण हैं जिसके कारण सब आपको पसंद करते हैं। So will you make a list? आप एक लिस्ट बनाओगे कि आपके अंदर क्या क्या गुण हैं और आपके दोस्त आपको किन गुणों के कारण बहुत पसंद करते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय।